अरे बेबी वो देखो कितना बड़ा कबूतर। वो कबूतर नहीं है गधे, वो मुर्गी है मुर्गी। अरे हाँ हाँ बेबी वो मुर्गी है। लगता है मेरी आंखें कमजोर हो गई हैं। चलो यार इसी बहाने चिकन तो मिल गया। हाँ अरे गधे मेरा चिकन किधर गया? तूने लिया क्या? दिखा ना। अरे बेबी मैंने चिकन खाना कब का छोड़ चुका हूँ, तुम तो जानती हो। ये क्या यार, पापा बहुत चालाक बनता है। मम्मी का चिकन चुरा लिया। चलो मैं चिकन को खा लेता हूँ। बेबी तुम खाना खाओ, मैं थोड़ी देर बाद आता हूँ। हाँ मुझे एक बहुत जरूरी काम याद आ गई। ठीक है गधे। चुड़ैल कही की अकेला अकेला चिकन खाएगा। चलो यहाँ आके चुपचाप ठूस लेता हूँ। अरे ये क्या, चालाक टॉमी के लिए लाइक सब्सक्राइब कर देना।